भक्तिनगर थाना की पुलिस ने ब्राउन शुगर और प्रतिबंधित कप सिरप के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया है। आरोपी का नाम तूफान राय है। वह सिलीगुड़ी नगर निगम के 43 नंबर वार्ड अंतर्गत दादा भाई कॉलोनी का निवासी बताया गया है। मिली जानकारी के अनुसार तूफान राय बीती रात एक बैग में ब्राउन शुगर और प्रतिबंधित कप सिरप के बोतलों की डिलीवरी करने के लिए पीसी मित्तल बस स्टैंड पहुंचा था। इधर गुप्त सूत्रों से खबर मिलने के बाद पुलिस ने अभियान चलाते हुए संदेह के आधार पर तूफान राय को रोककर उसकी तलाशी ली। इस दौरान उसके बैग के अंदर से ब्राउन शुगर और भारी संख्या में प्रतिबंधित कप सिरप की बोतल बरामद हुई, जिसका अनुमानित बाजार मूल्य लाखों रुपए आकी गई है। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार तूफान राय यात्री बनकर मादक पदार्थ की तस्करी करने के लिए पहुंचा था, लेकिन इससे पहले ही उसे गिरफ्तार कर लिया गया। आज आरोपी को जलपाईगुड़ी कोर्ट में पेश किया गया है। पुलिस पूरी घटना की जांच कर रही है।